के साथ तो भाई वही गुस्से वाले भाई शुक्रिया तो बिल्कुल ग्रैंड नहीं हो गया। ये तो ऐसे ही जैसे मैं पहले दिन आया था। ये कैसे किया? मिनट से नहीं मतलब इसमें क्या लगाया क्या की थे? साथ किंग तो आके अच्छी तरह वॉश करके दोबारा कोई केमिकल भी लगाया? हाथ का कमाल भाई मैं सारे जब अगली बार बिल्ड कराया करूँगा ना तो साथ एक कीबोर्ड लेके आऊँगा। भाई की मेहनत भी हुई है भाई तो भी कहना करते हैं कुछ खिलाए पिलाए ताकि जान बने। अब ये दिख जाएगा। भाई ने क्या खाना, पिज़्ज़ा या सैंडविच? केला यार कैसे तुसी यार मुझे तो ऑफ नहीं करना। साहब